जैसे कि दोस्तों अभी आप लोग को पता है कि अभी हमारे पास जो लेटेस्ट एंड्रॉइड डिवाइसेस आ रहे हैं जिनका एंड्रॉइड वेरिएंट 6.0, 7.0 एंड स्पेशली 8.0 एंड 9.0 जो एंड्रॉइड डिवाइसेस हैं वो आपको अलाउ नहीं करता कि आप किसी भी गेम या किसी भी एप्लीकेशन के इंटरनल साउंड को रिकॉर्ड करें। बट आज के इस ट्यूटोरियल में दोस्तों मैं आप लोग के साथ एक ऐसा यूनिक एप्लीकेशन शेयर करने वाला हूं जो कि ना सिर्फ आपको अलाउ करता है कि आप किसी भी गेम या किसी भी एप्लीकेशन के इंटरनल साउंड को रिकॉर्ड करें, बट आपको अल्ट्रा HD क्वालिटी में स्क्रीन रिकॉर्डिंग भी अलाउ करता है। एंड काफ़ी सारे फंक्शंस हैं इस एप्लीकेशन के एंड बहुत ही खूबसूरत सी एप्लीकेशन है। कोई इसमें एड्स, कोई बग्स वगैरह कुछ भी नहीं है एंड डे बाय डे इसे अपडेट किया जाता है इसे इनके मैन्युफैक्चरर्स के थ्रू। तो चलिए, आई होप आप लोग को ये वीडियो पसंद आएगी। अगर आप लोग को ये वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें एंड दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। तो चलिए शुरू करते हैं एंड लेट्स गेट स्टार्टेड। इस एप्लीकेशन को आप लोगों ने कैसे डाउनलोड करना है, डाउनलोड का मेथड इसी वीडियो के लास्ट में मैं आप लोग को समझाऊंगा। बट उससे पहले मैं आप लोग को एप्लीकेशन के फीचर्स बताता हूँ कि बेसिकली ये एप्लीकेशन आप लोग को क्या फीचर्स प्रोवाइड करने वाला है। तो बेसिकली इस एप्लीकेशन का नाम है गेम लॉन्चर एंड इस गेम लॉन्चर के एप्लीकेशन की तरफ चलते हैं। मैं आप लोग को गेम लॉन्चर के फीचर्स बताता हूँ। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर हमारे पास बॉटम में दो ऑप्शंस हैं एंड जो फर्स्ट ऑप्शन हमारे पास वो बेसिकली है जो किसी भी गेम के साउंड को ऑन ऑफ करने के लिए काम आता है कि अगर आप लोगों ने गेम का या किसी एप्लीकेशन के इंटरनल साउंड को रिकॉर्ड करना है तो वो आप लोग यहाँ से ऑन ऑफ कर सकते हो। सेकेंडली यहाँ पे बैटरी का ऑप्शन है जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑप्शन है एंड ये हमारे पास ऑप्शन पे अगर टैप करते हैं तो यहाँ पर तीन ऑप्शंस बेसिकली दिए हुए हैं। जो फर्स्ट ऑप्शन है वो बेसिकली आपका ऑफ होता है। सेकेंड ऑप्शन पे आप लोग कहते हैं कि पावर सेवर। सो बेसिकली कुछ एप्लीकेशंस होती हैं जो कि आपके बैटरी को बहुत ज़्यादा कंज्यूम करता है एंड बैटरी लाइफ बहुत कम हो जाती है। सो अगर आप लोग ये सेकंड ऑप्शन अप्लाई करते हो तो वो आपके जो ये रिकॉर्डर है वो आपके गेम्स या आपके जो एप्लीकेशन जो आप लोग रिकॉर्ड करना चाहते हो वो उनकी बैटरी कंजम्पशंस को कम कर देता है। एंड जो थर्ड ऑप्शन है वो मैक्सिमम पावर को सेव करता है एंड आपकी बैटरी लाइफ को मैक्सिमम कर देता है। सो बेसिकली ये तीन ऑप्शन है, यहाँ से भी आप अपने रिक्वायरमेंट के मुताबिक चूज़ कर सकते हो। एंड इसके अलावा अगर बैक पे चलते हैं तो यहाँ पर ये तीन डॉट्स का ऑप्शन है बेसिकली एंड ये तीन डॉट्स पे अगर आप टैप करते हैं तो यहाँ पर कुछ ऑप्शंस हैं जिनमें से सेकंड लास्ट ऑप्शन है हमारे पास सेटिंग्स का। सेटिंग्स में हमारे पास कुछ खास सेटिंग्स दी हुई हैं। सो ये आप अपने रिक्वायरमेंट के मुताबिक चेंज कर सकते हो। सो ये कुछ खास ऑप्शंस नहीं है बट आप लोग अपने रिक्वायरमेंट के मुताबिक इनमें चेंजेस कर सकते हो। इसके अलावा हमारे पास यहाँ पर कुछ और ऑप्शंस हैं। अगर चले वो बाद में डिस्कस करते हैं। एंड सबसे पहले दोस्तों मैं आप लोग को एप्लीकेशन के अंदर लेके चलता हूँ। एक एप्लीकेशन एज अ डेमो मैं आप लोग को दिखाता हूँ कि इस एप्लीकेशन के अंदर आप लोग रिकॉर्डर को कैसे यूज़ करोगे एंड जो मेन चीज़ है उनके फीचर्स आप लोग को वहाँ नज़र आएंगे जब आप किसी गेम को ओपन करोगे। तो यहाँ से जस्ट आप लोग किसी भी गेम को ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं एक आइकन सा। सो आइकन आपकी स्क्रीन पे वेव कर रहा होगा। वेव करने के बाद आप लोग इस आइकन पे जस्ट क्लिक करोगे। सो आपके पास काफ़ी सारे ऑप्शंस यहाँ पे स्क्रीन पे आपको नजर आएंगे एंड इसमें जो पहला ऑप्शन होगा बेसिकली वो है नो अलर्ट ड्यूरिंग कॉल्स। सो बेसिकली इसका मतलब मैं आप लोग को बाद में समझाऊंगा। सबसे पहले मैं आपको मोबाइल की सेटिंग्स की तरफ लेके चलता हूँ एंड सेटिंग में आप लोग को गाइड कर देता हूँ वहाँ से कुछ सेटिंग्स एंड उसके बाद मैं आप लोग को ये फीचर्स समझाता हूँ कि बेसिकली इन फीचर्स का क्या मतलब है। सो सेटिंग्स की तरफ चलते हैं एंड सेटिंग्स आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर सबसे पहला ऑप्शन हमारे पास है लॉक रीसेंट एंड बैक कीज़। सो बेसिकली अगर इस पर टाइप करते हैं तो यहाँ पर हमारे पास रीसेंट और बैक कीज़ होती हैं जो आप लोग चेक कर सकते हो। एंड समटाइम आप लोग गेम प्ले कर रहे होते हो सो आपका यहाँ पे जस्ट उंगली वगैरह लग जाती है। सो ये आपकी जो गेम होती है वो बेसिकली बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम करती है। सो अगर आप लोग ये वाला प्रॉब्लम जो फर्स्ट ऑप्शन था हमारे पास, सेकंड ऑप्शन था वहाँ पे कि लॉक रीसेंट एंड बैक कीज़, जब आप वो सिलेक्ट करोगे ऑप्शन जो मैं आप लोग को गेम में दिखा दूंगा, सो आपकी जो रीसेंट कीज़ होंगी वो बेसिकली लॉक हो जाएंगी ड्यूरिंग गेम प्ले। एंड इसके बाद आप लोग यहाँ पे जो सेकंड ऑप्शन है बेसिकली अगर गेम पे आप क्लिक करते हो तो गेम पे क्लिक करने के बाद हमारे पास जो पहला ऑप्शन है, पहले ऑप्शन को खैर मैं बाद में समझाऊंगा। सेकंड ऑप्शन अगर हमारे पास है ऑडियो सोर्स जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इसके ये हमारे पास जो पहला ऑप्शन है वो उसमें हमारे पास है माइक्रोफोन क्या है कि आप गेम प्ले करते हुए अपना साउंड उसमें रिकॉर्ड कर सकते हैं, बातें वगैरह कर सकते हैं। सो वो आपका अपना जो माइक्रोफोन के ज़रिए आपका रिकॉर्ड होगा। एंड सेकेंडली हमारे पास होगा फ़ोन ऑडियो का मतलब है रिकॉर्ड ऑडियो फ्रॉम योर फ़ोन सिस्टम साउंड्स में बी रिकॉर्डेड। सो इसका ये मतलब है कि आपके मोबाइल के जो गेम है किसी भी एप्लीकेशन के इंटरनल साउंड को रिकॉर्ड करता है। सो बेसिकली ये दोनों फीचर्स बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके बाद अगर आप बात करते हैं तो रेजोल्यूशन आप लोग देख सकते हैं कि 1080 720 HD प्रिंट क्वालिटी इसमें अवेलेबल है। 540 480 एंड 360 तक की जो प्रिंट क्वालिटी है इसमें अवेलेबल है। सो आप अपने रिक्वायरमेंट के मुताबिक आप लोग
सो आप लोग अपनी रिक्वायरमेंट के मुताबिक यहाँ से जो रेजोल्यूशन क्वालिटी है वो भी आप लोग चेक कर सकते हो। इसके अलावा जो नेक्स्ट ऑप्शन हमारे पास है वो है फ्रेम पे, एंड ये हमारे पास है बिट रेट पे। बिट रेट भी आप लोग अपने मुताबिक चूज़ कर सकते हो, जिससे आपके मोबाइल के जो आप लोग रिकॉर्ड कर रहे हो उसके साइज़ पे फ़र्क पड़ेगा। इसके अलावा दोस्तों अगर टॉप पे चलते हैं, टॉप पे हमारे पास बेसिकली 3 ऑप्शंस और हैं, एंड ये 3 ऑप्शंस बेसिकली बहुत इंपॉर्टेंट है। एंड ये तीन ऑप्शन बेसिकली यूज़ होते हैं जब आप किसी भी कोई वीडियो या कोई यूट्यूब ट्यूटोरियल रिकॉर्ड कर रहे हो। सो बेसिकली हमारे पास जो फर्स्ट इमेज है, अगर आप इस पर सेलेक्ट करते हो, जो इमेज वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करते हो, तो ये बेसिकली एक इमेज आप चूज़ कर सकते हो अपने मुताबिक गैलरी में से, एंड बाय डिफ़ॉल्ट भी आप लोग इसे चेक कर सकते हो। इमेज को सिलेक्ट करने के बाद ये जब आप कोई रिकॉर्डिंग करेंगे, सो रिकॉर्डिंग के दौरान ये आपके कोई जो वीडियो रिकॉर्डिंग होगी उसके दौरान वो इमेज आपको शो होगी उस वीडियो में। सो वो आप वीडियो ट्यूटोरियल वगैरह बनाते हुए चूज़ कर सकते हो। सेकेंडली हमारे पास है फ्रंट कैमरा। सो फ्रंट कैमरा अगर आप चूज़ करते हो, सो कोई भी वीडियो ट्यूटोरियल जब आप बना रहे हो, सो गेम प्ले कर रहे हो, सो उसमें आपके पास जो आपका फ्रंट कैम रिकॉर्ड हो रहा होगा एंड आपकी रिकॉर्डिंग उसमें शो होगी, आपका फ्रंट कैम आपका वहाँ पे शो होगा। सो ये ऑप्शंस भी आप अपने रिक्वायरमेंट के मुताबिक चेक कर सकते हो। सेकेंडली इसको नॉन पे कर देते हैं, एंड यहाँ पर इस पर बैक पे चलते हैं, मैं आपको बाकी फीचर्स इसके बता देता हूँ। सो बेसिकली अगर यहाँ पर इस आइकन पे इस पर टैप करते हैं, टैप करते हुए हमारे पास यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शंस हैं, जैसे कि फर्स्ट ऑप्शन हमारे पास है नो अलर्ट ड्यूरिंग कॉल्स। अगर आप इस ऑप्शन पे टैप करते हैं, सो बेसिकली अगर इस ऑप्शन पे आप टैप करते हैं तो आप लोग को यहाँ पे देख सकते हो कि जो भी जितनी भी इनकमिंग कॉल्स आ रही होंगी एंड काफ़ी सारी जो नोटिफिकेशन होती है जो कि आपके गेम प्ले में मुश्किलात बाइस पैदा करती हैं एंड आपको गेम प्ले का स्मूथली गेम प्ले नहीं करने देती, सो वो ऑप्शन आपके डिसेबल हो जाएंगी। सो ये ऑप्शन सेलेक्ट करते हुए कोई भी इनकमिंग कॉल, कोई भी ऐसी चीज़ जो आपकी गेम प्ले को डिस्टर्ब करेगी वो नहीं आएगी। सेकेंडली हमारे पास जो सेकेंड ऑप्शन है वो है लॉक रिसेंट एंड बैक कीज़। एंड रिसेंट एंड बैक कीज़ जिसका आपको कंसेप्ट मैं ऑलरेडी दे चुका हूँ, एंड ये ऑप्शन सेलेक्ट करते हुए आपके रिसेंट एंड बैक कीज़ जो है वो लॉक हो जाएंगी, जैसे कि आप लोग को स्क्रीन पे नज़र आ रहा होगा। सो इसको अनटिक कर देते हैं। एंड इसके अलावा जो थर्ड ऑप्शन है बेसिकली वो है टच लॉक, स्क्रीन टच लॉक। सो बेसिकली अगर इस ऑप्शन को आप टैप सेलेक्ट करते हैं तो आपकी जो मोबाइल स्क्रीन होगी वो बेसिकली लॉक हो जाएगी एंड आपका कोई भी टैब उस पर वर्क नहीं करेगा एंड आप लोग कुछ भी चूज़ नहीं कर सकते। जस्ट आप लोगों ने अगर इस लॉक को अनलॉक करना है तो लॉक को तो आप लोगों ने जस्ट एक स्वाइप कर देना है किसी भी सेक्शन पे, सो आपको ये अनलॉक हो जाएगा। सो ये ऑप्शन आप बेसिकली यूज़ कर सकते हैं जब आप मोबाइल को चार्जिंग वगैरह पे लगा कर छोड़ दो एंड ड्यूरिंग गेम प्ले। इसके अलावा जो फोर्थ ऑप्शन है यहाँ पर हमारे पास बेसिकली स्क्रीनशॉट है। आप यहाँ पे स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो किसी भी गेम में, किसी भी सेक्शन पे या किसी भी एप्लीकेशन में, किसी भी सेक्शन पे आप लोग इसको स्क्रीनशॉट उसका ले सकते हो। थर्डली हमारे पास जो फोर्थ ऑप्शन है बेसिकली रिकॉर्ड का ऑप्शन है। एंड रिकॉर्ड आप लोग जस्ट आपको रिकॉर्ड करोगे, टैप करोगे, आपका कोई भी जो गेम है आपका रीलोड नहीं होगा, किसी भी सेक्शन पे आप इसे रिकॉर्डिंग कर सकते हो। एंड इस एप्लीकेशन के थ्रू आप पबजी वगैरह कोई भी एप्लीकेशन आप रिकॉर्ड करना चाहो, कोई भी गेम वगैरह रिकॉर्ड करना चाहो, चाहे वो रेसिंग गेम है, चाहे वो एक्शन गेम है, चाहे वो कोई भी स्पोर्ट्स गेम है, सारी 1 to all गेम्स इससे रिकॉर्ड होंगी। सो ओवरऑल ये एप्लीकेशन बहुत ही मज़े की एप्लीकेशन है एंड आई होप आप लोगों को ये एप्लीकेशन पसंद आया होगा। इसके बाद अगर इस एप्लीकेशन की डाउनलोड की बात करते हैं तो एप्लीकेशन को आप लोगों ने बहुत ही सिंपल सा मेथड है, इस एप्लीकेशन का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जैसे आप लोगों ने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में चलना है एंड इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है एंड आप लोगों ने इंस्टॉल करना है। सो आई होप आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। ये एप्लीकेशन बेसिकली सैमसंग मोबाइल्स के लिए है एंड डेफिनेटली बिकॉज ये सैमसंग मोबाइल्स के डेवलपर्स ने इंट्रोड्यूस की हुई है। सो आई होप आप लोगों के दूसरे मोबाइल्स पे ये वर्क करेगा, बट आप ट्राई कर सकते हो, बट सैमसंग मोबाइल्स पे ये 100% वर्क करेगा। सो आई होप आप लोग को ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें एंड मिलते हैं इंशाल्लाह नई वीडियो में। तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिए। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग, बाय बाय, टेक केयर।